हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप देख रहे हैं पुष्प के प्रोसेस और मैं हूं पुष्प। फ्रेंड आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे बात हो रही है रेलवे एनटीपीसी परीक्षा के बारे में। तो इसकी फॉर्म अभी भी भरी जा रही है, तो इसके बारे में जान लेते हैं इसका एग्जाम पैटर्न कैसा रहेगा और एनटीपीसी में किस पद के लिए चाहिए होगा टाइपिंग स्पीड, तो उसके बारे में बात कर लेंगे। हिंदी इंग्लिश में कितना रिक्वायरमेंट मांगा गया है प्रति शब्द प्रति मिनट, कितना टाइपिंग स्पीड होना चाहिए, तो उसके बारे में जान लेंगे। और किस पोस्ट के लिए टाइपिंग स्पीड नहीं होगा उसके बारे में बात कर लेंगे इस वीडियो में। तो सिर्फ इन पदों के लिए स्किल टेस्ट आपको देना होगा। तो जिन पद के लिए टाइपिंग स्पीड नहीं होगा उनको स्किल टेस्ट से गुजरना होगा। तो किन पद को स्किल टेस्ट से गुजरना होगा उसके बारे में बात कर लेंगे। तो ये सबसे जरूरी जानकारी है, तो इस वीडियो में जरूर देख लीजिए फ्रेंड, पूरा इस वीडियो को स्किप मत करिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे आरआरबी एनटीपीसी सीबीटी 1 तथा सीबीटी 2 का ऐसा होगा एग्जाम पैटर्न। तो आरआरबी एनटीपीसी जो भर्ती प्रक्रिया अभी चल रही है, तो उम्मीदवारों को इसमें 2 परीक्षा देनी होगी, यानी कि सीबीटी 1 और सीबीटी 2 दोनों, जो कि कंप्यूटर बेस्ड पर आधारित होगा प्रश्न। और यहाँ पर यानी कि जो सीबीटी एग्जाम आपका देना होगा आपको सीबीटी 1 और सीबीटी 2, जिसमें कि सीबीटी 1 में 100 प्रश्नों को हल करने के लिए आपको सिर्फ 90 मिनट का समय दिया जाएगा, जो कि कंप्यूटर पर होगा ऑप्शन के साथ। और जबकि सीबीटी 2 में आपको 120 प्रश्न मिलेंगे और समय अवधि इसमें बढ़ाई नहीं गई है, इसमें भी समय अवधि 90 मिनट ही रखा गया है। यानी कि जो सीबीटी आपका 1 होगा उसमें भी आपको 90 मिनट का ही समय दिया गया है और सीबीटी 2 में भी आपको 90 मिनट का ही समय दिया गया है। लेकिन सीबीटी 1 में आपको सिर्फ 100 ही प्रश्न होंगे और 90 मिनट का समय दिया गया। और जबकि सीबी 2 में प्रश्नों की संख्या बढ़ा दी गई है, यहाँ पे 120 प्रश्न होंगे, तो 20 प्रश्नों को यहाँ पे बढ़ा दिया गया है, लेकिन समय अवधि 90 मिनट ही रखा गया है। तो विषय वही रहेंगे, यानी कि विषय वही 3 विषय रहेंगे, सेम रहेंगे, लेकिन प्रश्नों की संख्या यहाँ पे बढ़ा दी गई है। तो आपको जो करना होगा, एक्यूरेसी आपकी अच्छी होनी चाहिए प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए, क्योंकि 90 मिनट यहाँ 90 मिनट दोनों जगह सेम रखा गया, समय नहीं बढ़ाया गया है। तो सीबीटी 1 और सीबीटी 2 क्वालिफाई करने के बाद ही आपको अगले स्टेज के लिए बुलाया जाएगा। तो अगला स्टेज क्या होगा, तो अगला स्टेज आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट के लिए आपको बुलाया जाएगा, जिसमें आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी होनी चाहिए। और यहाँ पे रिक्वायरमेंट की बात कर ले तो टाइपिंग स्पीड क्या होनी चाहिए, तो एनटीपीसी भर्ती परीक्षा के सीबीटी 1 तथा 2 को क्वालिफाई कर लेने वाले उम्मीदवारों को स्किल टेस्ट तथा टाइप टेस्ट, स्किल टेस्ट या टाइप टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। और इसमें ध्यान देने वाली बात यह है फ्रेंड कि ट्रैफिक असिस्टेंट और स्टेशन मास्टर के अतिरिक्त, यानी कि ट्रैफिक असिस्टेंट और स्टेशन मास्टर के अतिरिक्त जो भी पद है उनके लिए ही सिर्फ टाइपिंग टेस्ट का आयोजन किया जाएगा। यानी कि अगर आपने ट्रैफिक असिस्टेंट और स्टेशन मास्टर के लिए पद भरा है तो आपको टाइपिंग टेस्ट नहीं देना होगा। तो जो भी ट्रैफिक असिस्टेंट और स्टेशन मास्टर को छोड़कर पद होंगे उनको टाइपिंग टेस्ट से गुजरना होगा। और टाइपिंग टेस्ट भी यहाँ पर आपको 2 देने होंगे। एक हिंदी में टाइपिंग स्पीड आपकी होनी चाहिए, टेस्ट देना होगा हिंदी टाइपिंग स्पीड में, जिसमें आपको 25 शब्द प्रति मिनट होना चाहिए। तो आपका हिंदी टाइपिंग स्पीड भी अच्छा होना है, जिसमें आपको 25 शब्द प्रति मिनट होना चाहिए स्पीड। और अंग्रेजी की बात कर ले तो अंग्रेजी की टाइपिंग स्पीड आपको 30 शब्द प्रति मिनट यहाँ पे मांगी गई है। तो ये यहाँ पे आपको ये क्वालिफाई करना होगा। टाइपिंग स्पीड आपको यहाँ पे 25 और 30 दोनों, जबकि हिंदी ऐसा नहीं कि सिर्फ इंग्लिश में क्वालिफाई कर गए तो हिंदी में नहीं हुआ, दोनों में आपको क्वालिफाई करना होगा, दोनों कंपलसरी है। हिंदी भी आपको पास करना होगा और इंग्लिश टाइपिंग स्पीड भी। तो यहाँ पे 25 शब्द प्रति मिनट हिंदी के लिए और 30 शब्द प्रति मिनट इंग्लिश के लिए, तो ये आपको दोनों क्वालिफाई करना होगा। और यहाँ पे जान लेते हैं कि आरआरबी एनटीपीसी में कुछ पदों पर भर्ती के लिए होगा स्किल टेस्ट, यानी कि जिनके लिए जो टाइपिंग स्पीड नहीं है उनके लिए यहाँ पे स्किल टेस्ट लिया जाएगा। तो किन के लिए स्किल टेस्ट लिया जाएगा, तो चलिए देख लेते हैं। रेलवे एनटीपीसी परीक्षा के सीबीटी 1 में तथा 2 को क्वालिफाई कर लेने वाले उम्मीदवारों को स्किल टेस्ट या टाइप टेस्ट के लिए उपस्थित होना होगा। और यहाँ पे ट्रैफिक असिस्टेंट और स्टेशन मास्टर के पदों पर, यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, ट्रैफिक असिस्टेंट और स्टेशन मास्टर के पदों पर आवेदन करने वाले उम्मीदवारों को स्किल टेस्ट से गुजरना होगा। अगर आपने ट्रैफिक असिस्टेंट के लिए पद भरा है और स्टेशन मास्टर के लिए पद भरा है तो आपको स्किल टेस्ट देना होगा। तो ये आपका जो टेस्ट होगा, ये टेस्ट आपका क्वालिफाई नेचर का होगा। यानी क्वालिफाई नेचर का मतलब यही है कि टेस्ट क्वालिफाई नेचर का होगा। इसका मतलब यही है कि आपको जो मिनिमम क्राइटेरिया होगा क्वालिफाई मार्क्स स्कोर गेन करने का, वो आपको लाना ही होगा। मतलब कि अगर 30 नंबर यहाँ पे रखा
गया है क्वालिफाई नेचर, तो आपको 30 नंबर मिनिमम कम से कम लाना ही होगा स्किल टेस्ट में। उससे नीचे अगर आता है तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, आपका सिलेक्शन नहीं होगा। तो कम से कम भी आपको क्वालिफाई नेचर लाना होगा, तभी आपका सिलेक्शन जो वो हो पाएगा फ्रेंड। तो बस फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो की जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो की जानकारी हेल्पफुल लगी हो, तो वीडियो को शेयर कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों तक पहुँचा देना, ताकि उनको पता लग जाए क्या क्या किस पोस्ट के लिए मांगा गया है, किस पोस्ट के लिए मतलब कि स्पीड टेस्ट आपको यानी कि टाइपिंग टेस्ट देना होगा और उसकी स्पीड कितनी होनी चाहिए। तो मैंने आपको सारा कुछ बता दिया। और किस पद के लिए आपको स्किल टेस्ट से गुजरना होगा, तो वो ट्रैफिक असिस्टेंट और स्टेशन मास्टर है, और इनके लिए कोई भी टाइपिंग स्पीड देने की ज़रूरत नहीं है। तो आई होप फ्रेंड वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और इसी तरह का अपडेट पाने के लिए, इंपॉर्टेंट जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड, मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।